लहर आई और सब कुछ ले गई। मेरे सामने एक पल में वो मकान बिखर गया जो मैं पूरे दिन बनाता रहा था। मैं चुपचाप उस रेत को बहते देखता रहा, जैसे जिंदगी ने एक बार फिर मेरा मजाक उड़ाया हो। ये पहली बार नहीं था, लेकिन इस बार मैं थोड़ा ज्यादा थक गया था। बचपन में भी मैं ऐसे ही करता था। समुंदर के किनारे जाकर रेत का मकान बनाना, छोटे छोटे मीनार, एक छोटा सा दरवाजा और उसके अंदर एक आंगन। माँ मेरे पास बैठ के मिट्टी का दिया बनाती थी और मुझे देखती रहती। हर शाम लहरों का आना तय था। वो आती और पूरा मकान तोड़ देती। मैं गुस्से में रो पड़ता, पर माँ मुस्कुराते हुए कहती, बेटा, जब तक तुम्हारे हाथों में बनाने की ताकत है, गिरता मकान एक नई कहानी बनाएगा। उस वक्त मैं माँ की बात समझ नहीं पाता था। मेरे लिए हर गिरता मकान एक हार होती थी और हर लहर मेरी दुश्मन। वक्त के साथ मैं बड़ा हुआ, सपने बड़े हुए। अब मकान रेत का नहीं, जिंदगी का बनाना था। शहर गया, मेहनत की, एक अच्छी नौकरी मिली, एक छोटा सा घर लिया, माँ का इलाज करवाया और मीरा से शादी की, जो कि बचपन से मेरी दोस्त थी। सब कुछ परफेक्ट लग रहा था। लगता था अब कोई लहर मुझे नहीं हिला सकती। लेकिन एक दिन बिना बताए एक तेज लहर आई। कंपनी बंद हो गई, नौकरी चली गई, सेविंग्स खत्म, किराए का घर, माँ की दवा, बैंक का कर्जा, सब एक साथ टूट पड़ा। मैं अंधेरों में खो गया था। समुंदर का किनारा छोड़ दिया, क्योंकि अब बनाने का मन ही नहीं करता था। एक शाम मीरा ने मेरा हाथ पकड़ के कहा, रवि, तुमने बचपन में मुझे सिखाया था, रेत का मकान टूटने का मतलब है नया मकान बनाने का मौका। तो फिर से चलो नया मकान बनाते हैं। उस दिन हम वापस समुंदर के किनारे गए। मैंने फिर से रेत का मकान बनाया और लहरों पे फिर से उसे जोड़ के सजाया। पर एक तेज लहर आई और फिर से उसे तोड़ गई। मगर इस बार मैं हंसा, क्योंकि अब मैं समझ गया था हार का मतलब अंत नहीं, शुरुआत होता है। जिंदगी की लहरों को रोका नहीं जा सकता, पर उनके बाद का मकान हमेशा बनाया जा सकता है। रेत के मकान टूट जाते हैं, लेकिन सपने नहीं टूटते जब तक हम फिर से बनाने की हिम्मत रखते हैं। याद रखिए, कल एक नई सुबह है, एक नई रेत है और एक नई कहानी बनाने का मौका। अगर आपने भी जिंदगी में कोई रेत का मकान बनाया है तो कमेंट्स में अपनी कहानी ज़रूर लिखिए। और अगर ये कहानी आपके दिल को छू गई हो तो इसे शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।